टर्बो सिटी, और इसके अंदर एक तो रही एलन की, और ये कुछ तरीके से इस तरीके से है। तो बिल्कुल अभी तो गाइस हमने इसकी सेटिंग कर दी है और बिल्कुल वापस इसको फिट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों आज हम ट्रैक्टर के अंदर फिटिंग करने वाले हैं टर्बो सिटी। तो जी हाँ गाइस, आपने सही सुना, टर्बो सिटी। तो बिल्कुल दोस्तों उसको फिटिंग करते हैं और आपको बताते हैं कि मतलब किस तरीके से ट्रैक्टर की आवाज़ आती है। ये ऑनलाइन मंगाई है, आप भी इसको मंगा सकते हो ऑनलाइन, उसकी लिंक भी मैं बायो में दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी इसको ऑर्डर करके मंगा सकते हो। तो जी हाँ गाइस, तो बिल्कुल ये रही है टर्बो सिटी और इसको हम ट्रैक्टर के अंदर इंस्टॉल करने वाले हैं और देखते हैं कि किस तरीके से ट्रैक्टर की साउंड आती है इसको लगाने के बाद। तो बिल्कुल बने रहे आप वीडियो में और मैं टॉपिक टू टॉपिक आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से इसको इंस्टॉल करना और कैसे ट्रैक्टर की आवाज़ आती है, क्या रिस्पॉन्स आता है। तो बिल्कुल दोस्तों अगर आप भी मंगवाना चाहते हो तो पहले वीडियो को पूरा देख लीजिए और फिर ऑर्डर कीजिए। तो फाइनली दोस्तों हम इसको इंस्टॉल करते हैं। तो जी हाँ गाइज, अगर आप भी मतलब टर्बो वाली फीलिंग लेना चाहते हो ना, तो बिल्कुल पहले मतलब ऐसा नहीं कि आप 50,000 रुपये खर्च करेंगे तब टर्बो लगेगी ट्रैक्टर के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। अगर आप टर्बो जैसी फीलिंग लेना चाहते हो अपने ट्रैक्टर की वॉल्यूम की, तो बिल्कुल आप 250 रुपये खर्च करके ऑनलाइन ये मंगा सकते हो और इससे भी मतलब आप वो फीलिंग ले सकते हो जो मतलब 50,000 रुपये खर्च करके टर्बो के अंदर जो फीलिंग मिलती है ना, वो फीलिंग मिलेगी। तो बिल्कुल अगर आपको ये देखना है ना, तो बिल्कुल वीडियो में बने रहे और देखें। इसके अंदर हम टर्बो सिटी सेट कर रहे हैं, आप देख सकते हो कि किस तरीके से इंजन की आवाज़ आती है। तो बिल्कुल कैसे इसकी आवाज़ आ रही है, बिल्कुल आप इसकी वॉल्यूम पर फोकस कीजिए। तो बिल्कुल मैं एक्सीलेटर देख लेता हूँ। तो फाइनली दोस्तों इस तरीके से इसकी वॉल्यूम आ रही है और फिर हम टर्बो सिटी लगाने के बाद कैसी आती है वो आपको दिखाते हैं और बिल्कुल बने रहे वीडियो में। तो फाइनली दोस्तों इसको फिट कर दिया है और बिल्कुल इसकी एक बार टेस्टिंग करके देखते हैं कि मतलब किस तरीके से आवाज़ आ रही है। अगर आवाज़ कम ज़्यादा होती होगी ना, तो मतलब इसके अंदर एडजस्टेबल बटन भी है, मतलब उसको खोलेंगे तो मतलब ज़्यादा कम का है इसके अंदर, तो उसको मतलब एडजस्टेबल कर लेंगे। देखते हैं एक बार कि किस तरीके से इसकी आवाज़ आ रही है। तो बिल्कुल ट्रैक्टर को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों स्टार्ट करके देखते हैं कि किस तरीके से वॉल्यूम आ रही है। तो बिल्कुल हमें भी पता नहीं कि किस तरीके से वॉल्यूम आएगी इसकी, हम भी देख रहे हैं। तो बिल्कुल बने रहे वीडियो में और आवाज़ पर फोकस कीजिए कि किस तरीके से ट्रैक्टर की आवाज़ आ रही है, क्या है। तो फाइनली स्टार्ट करते हैं। सुनी होगी आपने कैसी आवाज़ आ रही थी। और बिल्कुल अब मैं क्या करने वाला हूँ कि मतलब इसको खोलते इसके अंदर मतलब वो एडजस्टेबल है, उससे थोड़ी आवाज़ और बढ़ाते हैं, उसके अंदर आवाज़ बढ़ाने का है। तो बिल्कुल आप बने रहे वीडियो में और खोल कर थोड़ी आवाज़ और बढ़ाते हैं। मेरे हिसाब से थोड़ी कम आ रही थी और फिर भी मतलब बहुत अच्छी आवाज़ आ रही थी, जैसे मतलब टर्बो लगा होता है ना ट्रैक्टर के अंदर, वैसी फीलिंग आ रही थी बिल्कुल। और बिल्कुल बने रहे वीडियो में, आप खोलते हैं इसको वापिस और इसकी थोड़ी बहुत सेटिंग करते हैं। तो गाइस देख सकते हो आप, बिल्कुल ब्लैक हो चुका है और गर्म भी हो चुका है। थोड़ा ठंडा करके फिर आपको कंटिन्यू बताते हैं। बोली कोई थोड़ी देरी का। तो फाइनली दोस्तों थोड़ा नाश्ता वास्ता कर लेते हैं हम भी, क्योंकि बहुत टाइम लगा वीडियो बनाने के अंदर। और आप लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, आप लाइक कमेंट शेयर जरूर करना दोस्तों। और चैनल पर अभी तक नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप देखते हो वीडियो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो गाइस जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस हमने इसकी सेटिंग कर दी है और बिल्कुल वापस इसको फिट करते हैं और फिर इसको मतलब चला करके दिखाते हैं, रोड के ऊपर भी चला के दिखाते हैं और हर एक जगह चला के दिखाते हैं, मतलब किस तरीके, और लोड पे भी चला के दिखाएंगे मतलब किस तरीके से सिटी की आवाज़ आती है। हाँ रेडी। और दोस्तों अगर ये दिख रहा है ना, अगर आप इसको नहीं देखना चाहते हो तो मतलब ब्लैक वो
आता है एक कलर, उसको डालकर आप इसको मतलब बंद भी कर सकते हो स्प्रे से, फिर ये दिखेगा भी नहीं, मतलब ब्लैक कलर में हो जाएगा। स्टार्ट ज़्यादा ही है, ज़्यादा ही हाँ ले लो। ऊपर की ना घुमाना और बताओ है 100 डालना। बिल्कुल गाइस आप सुन सकते हो रोड के ऊपर। रोड पे हो जाए बोल लो ना, अच्छा बोल हाँ कम ये देखो आगे ले लेती आगे ले तो बिल्कुल दोस्तों आप देख सकते हो कि बिल्कुल मैंने रोड पे चला के बताया आपको, और खेत मतलब बिना रोड के भी चला के दिखाया आपको, और बिल्कुल मतलब रेस देख के हर तरीके से मैंने आपको बताया है। तो बिल्कुल आप देख सकते हो कि मतलब किस तरीके से इसकी आवाज़ आई है। और बिल्कुल अगर आप मतलब परचेज करना चाहते हो ना तो बिल्कुल कर सकते हो आप, और मतलब ट्रैक्टर के हिसाब से इसको परचेज करें। जैसे कि मतलब आपका ट्रैक्टर का साइलेंसर बड़ा है तो मतलब इसकी साइज़ उसमें लिखी हुई आती है। ये 2.1 का था, और उसमें मतलब आपको बड़ा चाहिए तो मतलब बड़ी साइज़ का ले सकते हो आप। और बिल्कुल एक बार और आप देख लीजिए इसकी वॉल्यूम, एक बार और बताओ। निकल जाएगी।